अस्सलाम वालेकुम जी। गर्मी बिल्कुल अरूज पे आ गई है और चौथे क्लच की ब्रीड को भी बचाना है। वो कैसे बचाएंगे वो भी मैं आपको बताता हूँ, और गर्मी से बचाव कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि चौथे क्लच की ब्रीड मसलन कैसी चल रही है, उसमें कितने अंडे और कितने बच्चे आ रहे हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 5 पेयर फिशर के हैं और उसमें से मुझे माशाल्लाह बड़ी अच्छी ब्रीड पहले मिल चुकी है। पहले क्लच में 14 बच्चे, दूसरे में 13 और चौथे में 11। तो ये चौथा क्लच है। इसमें माशाल्लाह ये पहली बटकी जो है इसमें 4 एग्स पड़े हैं। और ये एग्स तो इनको मैंने, क्योंकि गर्मी शुरू हो गई है तो मैंने थोड़ा सा माहौल भी कॉलोनी का चेंज कर दिया है ताकि थोड़ा सा टेम्परेचर जो है ना वो मेंटेन हो सके और इन अंडों से बच्चे निकल सकें। तो दूसरी जो का मटकी है इसमें माशाल्लाह 2 चिक जो है वो सेल्फ होने के करीब हैं। इनके पार आ चुके हैं और तकरीबन ये 8 से 10 दिन और लेंगे और ये सेल्फ हो जाएंगे। तो इनको इंशाल्लाह अच्छी मसलन एटमॉस्फेयर अभी दे रहा हूँ। पंखा मैंने लगा दिया अंदर, वो पंखा भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसमें 4 एग्स थे लेकिन 2 ही बच्चे निकले हैं, 2 अनफर्टाइल एग्स निकल आए। तो ये बच्चा देखे माशाल्लाह ये हेल्दी हैं, ये माशाल्लाह बड़े ही फिट हैं। तो दूसरी इस मटकी में, आप तीसरी मटकी में देखें इसमें 6 एग्स हैं माशाल्लाह, और ये भी माशाल्लाह फर्टाइल एग्स हैं। तो इसमें भी एक पेयर लगा हुआ है, तो उम्मीद है इसमें से भी इंशाल्लाह 3 से 4 चिक ज़रूर आ जाएंगे। तो ये वाला जो मटकी है इसमें 3 एग्स हैं और ये भी उम्मीद है इंशाल्लाह इसी वीक के अंदर अंदर इन सब एग्स में से बच्चे निकलेंगे। तो क्योंकि मई जो चल रहा है, मई ही इनका लास्ट मंथ होता है, मई में इनका ब्रीडिंग सीज़न ख़त्म हो जाता है, बाकी मटकियां खाली हैं। तो बड़ी अच्छी मैंने माशाल्लाह इनसे ब्रीड ले चुका हूं और अभी इनको मई से लेकर आगे नेक्स्ट ब्रीडिंग सीज़न तक इनको सेफ रखना है। एक और चेक है, ये तकरीबन सेल्फ होने के करीब है और ये भी माशाल्लाह हेल्दी है। इसके पर तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं और अभी ये मटकी से आज ही मैंने इसको बाहर निकाला है, लेकिन ये अभी फुल्ली सेल्फ नहीं हुआ अभी। तो माशाल्लाह ये जो चिक है इसके साथ 2 और चिक हैं इसी मटकी में, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। लेकिन ये है कि इनको आपने अभी, क्योंकि गर्मी आ गई है तो इनको आपने थोड़ा सा माहौल उस तरह का देना होगा। ये पानी पड़ा है, पानी सुबह और शाम फ्रेश पानी रखना होगा। गर्मियों में ये रूटीन बनानी होती है। मैं ये बर्ड्स का मसलन ये मेरा शौक़ है, तो मैं शौक़ का कोई मूल नहीं होता। वो मैं चीज़ें दिखाता हूँ। मैंने पंखा अरेंज किया, ये देखें पंखा ऑन है और ये बैटरी वाला पंखा है। इसके नीचे मैंने लकड़ी का एक टुकड़ा रखा होता है ताकि इसको दीमक और इस तरह की चीज़ें ना लगें। तो ये पंखा जो होता है 2.5 से 3 घंटे इसकी बैटरी निकालती है और ये माशाल्लाह, वैसे तो बिजली कम ही जाती है, अगर चली भी जाए तो 2 से 3 घंटे ये आराम से निकाल जाता है। तो ये सारे पेयर जो मेरे फिशर के पेयर हैं ये सारे बैठे हैं बाहर। इस मटकी में भी माशाल्लाह 6 एग्स हैं और ये देखें इस मटकी में मैंने धनिया लगाया हुआ है। थोड़ा सा मौसमी लिहाज से तब्दीलियाँ करनी होती है ख़ुराक में, क्योंकि अभी मैंने इससे मज़ीद तो कोई ब्रीड नहीं आनी, अगले मसलन ब्रीडिंग सीज़न में ही आएगी। ये मैंने एक कपड़ा लिया हुआ है, तो ग्रीन ये वाला जो होता है ये गर्मियों में डायरेक्ट धूप जो होती है ना वो कॉलोनी में ना आए, उससे बचाव के लिए बड़ा फिट किस्म का मसलन किरदार अदा करता है। इसके अलावा ये जो क्रॉस वेंटिलेशन के लिए ये मैंने ये साइड खोली हुई है। दूसरी साइड में आपको दिखा देता हूँ। ये वाली साइड मैंने धूप डायरेक्ट आ रही थी, यहाँ से क्रॉस वेंटिलेशन के लिए आधा कपड़ा मैंने छोड़ा हुआ है दरवाजे वाली साइड पे। तो उससे ये होता है कि अंदर का माहौल ठंडा रहता है। दूसरा जो मेरी कॉलोनी है, क्योंकि वो वाटर टैंक के नीचे है, पानी वाली टैंकी के नीचे है, थोड़ा सा वैसे भी इधर इसकी छत जो है वो ठंडी ठंडी रहती है, तो इसलिए ज़्यादा यहाँ मुझे टेंशन नहीं होती। तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी प्रोग्रेस चल रही है। और इससे मैंने तकरीबन मैंने पहले भी आपको बताया कि पहले क्लच में 14, दूसरे में 11, तीसरे में 13, 38 चिक्स मैंने लिए थे। अभी भी 5 चिक्स हैं और बाकी इसमें एग्स भी हैं जिसमें से इंशाल्लाह मज़ीद चिक्स भी निकलेंगे। तो वो भी मैं इंशाल्लाह उनको सेव करने के लिए एक माहौल अच्छा दिया हुआ है ताकि मसलन इन चिक्स को मैं महफूज कर सकूं, बचा सकूं।
तो माशाल्लाह मैंने टोटल मसलन इसमें से 43 चिक्स जो है ना वो मैं ले चुका हूँ इस पूरे ब्रीडिंग सीज़न में। तो मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने तकरीबन ये 16 चिक्स लिए थे पिछले सीज़न में, जिनमें से 6 मेरे चिक्स एक्सपायर हो गए थे और अल्हम्दुलिल्लाह 43 चिक्स मैं ले चुका हूँ। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने क्या खोया है और क्या पाया है। बाकी ये जो मटकियाँ हैं ये मैं आपको उतार दूँगा कुछ 1-2 हफ्तों के बाद। ये कपड़ा जो होता है ना ये मैंने अच्छे वाला लिया था, इसके इर्द गिर्द मैंने डोरी भी लगवाई थी क्योंकि मैं शौक़ के लिहाज से करता हूँ। तो ये तकरीबन 800 के करीब मुझे एक कपड़ा मिला था। मैंने 2 बनवाए थे, एक मैंने स्टैंड बाई बनवाया था कि अगर ये ख़राब हो गया तो दूसरा लगाऊंगा, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह पूरा सीज़न निकाल गया है, पिछली गर्मियों का भी और ये गर्मियों का सीज़न भी ये निकाल जाएगा। तो इसका ये होता है कि इधर से डायरेक्ट सनलाइट जो ही पड़ती है तो मैं कपड़ा नीचे गिरा देता हूँ। जब सूरज की रोशनी कम हो जाती है तो मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। ये देखें इस तरह ऊपर कर देता हूँ। ये वाली साइड मेरे घर की तरफ है, ये वाला दरवाज़े वाली साइड है। ये भी मैं आपको ऊपर करके दिखाता हूँ। ये देखें वो सामने से बड़ी अच्छी क्रॉस वेंटिलेशन होती है, अंदर गर्मी का ज़्यादा इशू नहीं होता। बर्ड्स को अपने गर्मी से बचाना होता है। गर्मियों वाले मौसम में इनको आपने अच्छा माहौल देना होता है। खुराक भी गर्मियों के लिहाज से ही देनी होती है। मैंने धनिया और इस तरह की पुदीना टाइप चीज़ें जो है ना वो मैंने रखी होती हैं अंदर, ताकि ये बर्ड्स जो होते हैं ना वो ग्रीनरी बड़े शौक़ से खाते हैं। तो ये मटकियाँ जो हैं ये मटकियाँ मैंने उतार देनी है तकरीबन जो ही ये नंडों से बच्चे निकल आएंगे तो उसके बाद इंशाल्लाह फिर मैं आपको मज़ीद जो है ना वो कॉलोनी साफ़ सुथरी करके दिखाऊंगा, जब मैं मटकियाँ भी उतार दूंगा और बिल्कुल क्लियर कर दूंगा सारा कुछ। ये जितने कुछ भी अंदर पड़ा है, मटकियों के ढक्कन पड़े हैं या जो चीज़ें भी पड़ी हैं। तो इसमें अगर आपको किसी चीज़ की मसलन कोई भी मशवरा चाहिए हो तो काइंडली आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पंखा आपने ज़रूर देना होता है अच्छी ब्रीड लेने के लिए, अच्छी मसलन की हिफाजत के लिए। थैंक यू वेरी मच जी। अल्लाह हाफ़िज़।